ये देखो देखा। देखिए, अगर आपके फोन का स्पीकर खराब हो गया, कुछ अंदर घुस गया, उसको अगर आप साफ करना चाहते हो तो आप बेसिकली यूट्यूब से तो वीडियो प्ले कर देते हो, लेकिन यूट्यूब से वीडियो प्ले करने में इतना ज्यादा मतलब बूस्ट नहीं करता है वो साउंड को। आपके फोन में जो बाय डिफॉल्ट क्लीनर आता है ना सेटिंग में, उससे ज्यादा साउंड बूस्ट होता है और उससे ज्यादा क्लीन होता है। तो उसके लिए पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग में आप देखेंगे क्लीन स्पीकर। इसमें अगर करेंगे ना आप तो और ज्यादा अच्छे से काम करता है ये। आप देखेंगे तो ये एकदम आपका जो पूरा जो स्पीकर है उसको क्लीन कर देगा। मैं आपको दिखा देता हूँ ये कैसे काम करता है और कैसे होता है। ये 30 सेकंड का टाइम लेगा और आपका पूरा स्पीकर क्लीन कर देगा। मैं आपको इसका पावर दिखाता हूँ कि कैसा है। मैंने यहाँ पे कुछ मैदर रख दिया, अब देखो इसका पावर। ये देखो ये देखो ये देखो देखा। तो ये है इसका पावर। आप YouTube से वीडियो प्ले करोगे इतना ज्यादा पावर नहीं होगा।